तो मुझसे काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि इतनी जल्दी और इतनी सारी गर्मियों की सब्जियां आपको कैसे मिलने लगी। तो मैंने फरवरी के सेकंड वीक से ही बीज की बुआई की शुरुआत कर दी थी, इसलिए मेरे पास सैपलिंग्स भी बहुत जल्दी तैयार हो गई थी और उनको मैंने मार्च के मिड तक सबको ट्रांसप्लांट भी कर दिया था। तो जल्दी शुरुआत करने का फायदा ये है कि जब तक बहुत हार्श गर्मी आएंगी जून की, तब तक मैं काफ़ी सारी सब्जियों का आनंद ले चुकी हूँ। साथ ही चेरी टमाटो जैसी सर्दियों की सब्जियां अभी तक भी चल रही है।